अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली खुश रहें अपने लिए और अपनों के लिए। फ्रेंड्स, इस खुश मौसम में जहां हर तरफ हर घर में एक ना एक मेंबर ज़रूर बीमार है, जिसको सर दर्द, चक्कर आना, गला ख़राब होना या रात को खांसी का ऐसा ज़ोर होना कि जिससे ना सिर्फ पेट बल्कि पसलियों में भी शदीद दर्द होता है। आज आपके साथ मेरा आज़मूदा एक ऐसा मिरेकल कावा शेयर करने जा रही हूँ, जो इन सारी बीमारियों के कर देगा छुट्टी। चलें जी, बनाते हैं इस सुपर हिट कहवे को। फ्रेंड्स, एक बड़ा मग मैंने ले लिया पानी, उसको मैंने पैन में डालकर गर्म होने के लिए रख दिया। जैसे ही पानी थोड़ा-सा गर्म हो गया, इसमें 1 टीस्पून मैंने क्रश की हुई ताज़ा अदरक डाल दी। अब इस पानी को हमने बॉयल आने तक अदरक के साथ कुक करना है। जैसे ही पानी को बॉयल आ गया, हमने लेनी है 3 अदद काली मिर्चें। जी, काली मिर्चों के बारे में तो आप जानते हैं, ये किंग ऑफ स्पाइस है। हम जो भी अपने कहवे में इंग्रेडिएंट डालेंगे, काली मिर्च इनको इन्हेंस करेगी और इनकी जितनी अफादियत है, काली मिर्च की मदद से ये डबल हो जाएगी। 3 काली मिर्चों को मैंने हाथ के साथ ही क्रश करके इस उबलते हुए अदरक वाले पानी में डाल दिया। अब हम इसको इतना बॉयल करेंगे, इतना कुक करेंगे कि ये हमारे पास जो एक बड़ा मग हमने पानी का लिया था, वो आधा कप रह जाए। अब इसमें चंद पत्ते हम डालेंगे ग्रीन टी के। इसको हम ज़्यादा कुक नहीं करेंगे क्योंकि ये ऑलरेडी बड़ी ड्राई होती है, लेकिन जिंजर, काली मिर्च और ग्रीन टी का एक कॉम्बिनेशन इन तमाम, जिसमें गला का ख़राब होना, गले का दर्द, रात को होने, ये एक ऐसा मिक्सचर बन जाएगा कि जो इन सारी बीमारियों को करेगा ट्रीट। चलें जी, जैसे ही कावा थोड़ा-सा ठंडा हो गया, हम इसको अपने कप में डालेंगे। सेम कप में इसलिए डालकर दिखा रही हूँ कि आपको अंदाज़ा हो जाए कि एक फुल कप जो पानी का था, वो रिड्यूस होकर पक कर कितना रह गया है। अब आप इसको छान कर पिएँ। मैं मोस्टली छान कर नहीं पीती, ताकि आखिरी सिप तक इन सारी चीज़ों का जो जायका है, इनकी अफादियत है, मेरे आखिरी घूँट तक रहे। ये देखें, आधा कप कावा हमारा बनकर तैयार है। अब आपने इसमें आधा चम्मच डालनी है हनी। जी, हनी से ये होगा कि ये जो ग्रीन टी हमने डाली है, इसकी खुश्की दूर हो जाएगी और हनी से हमारे गले को मिलेगा सुकून। अगर हनी नहीं है तो आप इसकी जगह थोड़ा-सा गुड़ भी डाल सकती हैं। ये लीजिए, हमारा मिरेकल सुपर हिट स्लीपिंग पिल्स स्लीपिंग कावा बनकर तैयार है। आप इसको डेली यूज़ करें या जैसे आपको ज़रूरत पड़े, इस कावे को ज़रूर पिएँ और इस खुश्क मौसम से अपने आप को बचाएँ। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।